हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ एलोटर्म फॉरएवर की। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं एलोटर्म। ये देखिए, ये है फॉरएवर का एलोटर्म। और मैं इसको खोल के दिखाती हूँ आपको कि ये देखने में कैसी लगती है। ये देखिए, ये ऐसी लगती है देखने में। और ये मेरे बच्चे यूज़ करते हैं, इसलिए ये दो उन्होंने खा ली हैं। और ये सर्दियों में भी बहुत ही काम आने वाली चीज़ है। ये गले की खराश को दूर करती है। ये मैंने अपने बच्चों के लिए मंगाई है, अपने लिए मंगाई है। ये बहुत ही प्रॉब्लम हो जाती है, गले में खराश आती है तो बच्चे परेशान हो जाते हैं, इसलिए मैंने इसको मंगवाया है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहें तो आप यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट है और आप इसको चूसने के लिए